हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको आस्थालिन सिरप के बारे में जानकारी देंगे। दोस्तों, आस्थालिन सिरप सिप्ला फार्मास्यूटिकल्स कंपनी द्वारा बनाया जाता है। यह एक ब्रांडेड इथिकल प्रोडक्ट है। यह मार्केट में प्लास्टिक की बोतल में 100 ml की पैकिंग में आता है, जिसकी कीमत 16 रुपये के आसपास होती है। यह इथिकल ब्रांडेड आइटम होने के कारण मार्केट में आपको 5 से 10% डिस्काउंट में आसानी से मिल जाता है। आस्थालिन सिरप में सालबुटामोल 2 mg में पाया जाता है, मिला रहता है। यह सिरप एक ब्रोंकोडायलेटर है। यह वायुमार्ग में मांसपेशियों को आराम और वायुमार्ग को चौड़ा करके काम करता है। यह सांस लेने में आसान बनाता है। कुल मिलाकर यह सिरप श्वास, हफरासी, खांसी के लिए बहुत ही बेहतरीन सिरप है। आस्थालिन सिरप का उपयोग अस्थमा और पुरानी अवरोधक फफूंदीय बीमारी के इलाज में किया जाता है। आइए दोस्तों, जान लेते हैं आस्थालिन सिरप का उपयोग कैसे करें। दोस्तों, एडल्ट्स को इसको 10 ml दिन में 3 बार और बच्चों को इसे 5-5 ml दिन में 2 से 3 बार या डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेना चाहिए। इसे पीने से पहले इसकी बोतल को हमेशा अच्छे से मिला लेना चाहिए, हिला लेना चाहिए। यह दवा एक बहुत ही पॉपुलर और बहुत ज़्यादा बिकने वाला प्रोडक्ट है। इस दवा को स्तनपान कराने वाली महिलाएं व गर्भावस्था वाली महिलाएं ना लें, या ले तो डॉक्टर की सलाह से। इसको लेने के बाद शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। आस्थालिन सिरप के वैसे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, फिर भी अगर कुछ है तो वो इस प्रकार हैं। इसको लेने से सोने में कठिनाई, सिर दर्द, चक्कर आना, पलटन, घबराहट, दिल की दर में वृद्धि, ट्रिमोर आदि हो सकता है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी आस्थालिन सिरप के बारे में। जानने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि प्लीज़, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में दिए गए बेल आइकॉन को टैप कर लें। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।